हम सबको छोड़ के जाना चाहते थे ना, मैं पहले ही जानती थी कि तुम दोनों के बीच में क्या चल रहा है। चाचा जी भी जानते थे ये सब, मैंने ही बताया था। तू कैसे जानती थी? मैं सीता हूँ और सीता सब कुछ जानती है। मैंने कभी तुमसे कुछ मांगा? मैं उनमें से नहीं हूँ जो शादी के बाद अपने पति से कहे मेरी सेवा करो, जानू सोना डार्लिंग करके मेरे आगे पीछे घूमते रहो। तुम मुझे जिस हाल में रखोगे मैं खुश रहूंगी। मैं कभी किसी भी चीज के लिए जिद नहीं करूंगी।